मिस फायरिंग का गाड़ी का। तो इसका हम इंजन खोलेंगे, इंजन खोल के पीस करके देखेंगे। तो इंजन पीस करके खोल के देखने में मालूम पड़ा कि जो इसका कनेक्टिंग रॉड है पिस्टन का पूरा बेंड हो गया था। तो बेंड हो जाने की वजह से ये मिस फायरिंग हो रहा था इंजन। तो हम कनेक्टिंग रॉड भी चेंज करेंगे, पिस्टन रिंग्स भी चेंज करेंगे, गैस किट भी चेंज करेंगे गाड़ी का री इंजन करके गाड़ी का इंजन असेंबल करके गाड़ी में फिक्स करेंगे।